हाय गाइस, जैसा आप जानते हो नेहा हमारी नेहा कक्कर सुपरस्टार सिंगर तो है ही, पर इस लॉकडाउन में उनका एक अनोखा टैलेंट मैंने ढूंढ निकाला है। दिखाता हूँ। कुर्ता पजामा काला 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 काला, कुर्ता पजामा काला काला। बॉलीवुड की फेमस सिंगर नेहा कक्कर की फैन फॉलोइंग कितनी जबरदस्त है, ये बात तो किसी से छुपी ही नहीं है। नेहा के फोटोज और वीडियोस सोशल मीडिया पर आए दिन वायरल होते हैं। नेहा सिंगर काफ़ी अच्छी हैं और डांस भी अच्छा कर लेती हैं, ये बात तो सभी जानते हैं। लेकिन हाल में नेहा का एक नया टैलेंट सामने आया है और सिंगर का ये टैलेंट फैंस के सामने लाए हैं उनके भाई टोनी कक्कर। दरअसल नेहा ने अपने इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर किया है जिसमें वो बड़ी गहरी नींद सोती हुई दिख रही हैं और खर्राटे भी ले रही हैं। तभी टोनी कक्कर उनका वीडियो रिकॉर्ड कर लेते हैं। वीडियो की शुरुआत में टोनी कहते हैं, हमारे नेहा कक्कर सुपरस्टार सिंगर तो है ही, लेकिन लॉकडाउन में मैंने उनका एक अनोखा टैलेंट ढूंढ कर निकाला है जो मैं आपको दिखाता हूँ। इसके बाद टोनी नेहा के फेस की तरफ कैमरा घुमा देते हैं और वो ज़ोर ज़ोर से खर्राटे ले रही होती हैं। दोनों का ये वीडियो काफ़ी मज़ेदार है और फैंस को भी पसंद आ रहा है। नेहा और टोनी कक्कर के बीच काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग है। नेहा और टोनी अक्सर ही एक दूसरे के लिए अपने प्यार का इजहार करते रहते हैं, फिर चाहे वो सोशल मीडिया के ज़रिए हो या फिर किसी शो में हो। नेहा और टोनी का कुछ दिन पहले ही भीगी भीगी गाना रिलीज़ हुआ था जो काफ़ी वायरल हुआ। वही हाल ही में टोनी का कुर्ता पजामा काला गाना रिलीज़ हुआ है जो काफ़ी वायरल हो रहा है। नेहा कक्कर के वर्क फ्रंट की बात करें तो इन दोनों बॉलीवुड सिंगर इंडियन आइडल जज कर रही हैं। इससे इतर हाल ही में नेहा कक्कर का गाना दिल को करार आया रिलीज़ हुआ है जिसने सोशल मीडिया पर धमाल मचा कर रख दिया है। इस गाने में सिद्धार्थ शुक्ला और नेहा शर्मा के रोमांटिक अंदाज में फैंस का दिल जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इस गाने पर आए फैंस के कमेंट्स को देखकर कहा जा सकता है कि इसने लोगों को दिलों को जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप बने रहे मियो वोल्फ के साथ। अगर आपने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें और साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर दें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।